दोस्तों यहाँ पर एक लड़का है जो एक एक्सपेरिमेंट कर रहा है। यहाँ 1000 माचिस की तिलियों पर एक अंडा को फोड़ कर रख दिया गया है और इसमें चटपटा बनाने के लिए इसमें कुछ स्पाइसी मसाले और नमक और लाल मिर्च भी डाल दिया गया है। तो चलिए अब इसमें फायर लगाते हैं। तो दोस्तों फायर लगाने से पहले हे भगवान, जो भी मेरे इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे उसकी माता पिता की उम्र बढ़ा देना और उसके माता पिता का हौसला रक्षा करना। तो चलिए आप इस वीडियो को देखते हैं आगे। तो दोस्तों फायर लगाने से खाने लायक बचता है या नहीं, चलिए देखते हैं। तो फायर लगा दे रहे हैं हम लोग, देखिए चलिए फायर लग गया। अंडा पूरा कोला जैसा हो जाता है, खाने लगने बचता है। दोस्तों अगर आप इन्हें पहचानते हैं तो इनका नाम कमेंट में